रमज़ान भी गुज़र गया इस रमज़ान में भी हमने जितना हमसे हो सकता था हमने रब तला की ही की हैं। ये रमज़ान भी हमने गफ़लत में गुजार दिया ये रमज़ान भी चला गया जुदा हो रहा है अब हमसे आखिरी घड़ी है ये, ये रमज़ान खेल कूद के लिए नहीं था ये रमज़ान गली महल्लों में या रात को मैच खेलने के लिए नहीं था हजरत जी मैंने अपने इन गुनहगार कानों से आते जाते सुना है रमज़ान का महीना होता था और दुकानों पे गाने चल रहे होते थे मैंने मैंने इन आँखों से देखा है कि रमज़ान का महीना होता था और लोग बिला झिझक जो है ना पी भी रहे हैं खा भी रहे हैं सब कुछ कर रहे हैं कोई खौफ ही नहीं है और कहा जा रहा है कि जी हमसे रोज़ा नहीं रखा जाता मैंने एक बंदे को बोला कि यार रमज़ान शरीफ है कुछ तो शर्म करो कहने लगा जी ये भी बात साथ है कि आप किसी को मुंह पे इस तरह नहीं कह सकते मैंने कहा अल्लाह मैंने कहा तेरी हट धर्मी पे भी कमाल है कि एक गुनाह किया फिर उसके ऊपर डटा हुआ है तो कि इस तरह बात नहीं कर सकते मैंने कहा तुझे तो शर्म नहीं आती एक मुसलमान हो के तू तो, मुसलमानों के मुल्क में रह के एक और रोज़ादार के सामने तो ये काम कर रहा है क्या तुमने मरना नहीं है बताओ तो वो भाईजान मेरे साथ गुस्से हो गया लड़ने तक आ गया हालत तो ये है कि आज हजरत जी आप किसी को कोई बात कर ही नहीं सकते आज आप किसी को कुछ समझा ही नहीं सकते समझाएँगे तो उल्टा गल पड़ जाएंगे रमज़ान का महीना है ये गुजर गया अब हर बंदा मुहासबा करे अपना कि हमने इस रमज़ान में क्या किया ना हम नमाजी बन सके ना हम रब तला के करीब जा सके कदर की घड़ियां भी हमसे जुदा हो गई रमज़ान के रोज़े भी हमसे ये आखिरी रोज़ा ये भी गया नमाज़ें रमजान मुबारक में सब छोड़ दी जैसे मुबारक में एक नमाज पढ़ने का सवाब सत्तर नमाजों के बराबर है ना वैसे एक फ़र्ज़ नमाज छोड़ने का अजाब जो है गुनाह जो है वो भी सत्तर नमाजों के बराबर है तस्वीर का उल्टा रुख भी वैसा ही है हमने सिर्फ एक रुख देखा है तो मेरे भाइयों इस रमज़ान के आखिरी लम्हात हैं अपना हाथ जोड़े हुए आपके सामने अपना मुहासबा करें इस रमज़ान और मुबारक में सच्ची और पक्की सिद्ध के दिल से तोबा करें कि यार आज के बाद कोई भी ऐसा अमल नहीं करेंगे जिससे अल्लाह और उसका रसूल नाराज़ हो जाए कभी नमाज नहीं छोड़ेंगे और अपने अंदर एक गुनाह जो सबसे ज़्यादा हमें नज़र आता है कि यार ये बहुत बड़ा गुनाह है वो हम छोड़ेंगे जैसे हमने रमज़ान गुजारा वैसे हम गैर रमज़ान में भी अपने आप को उसी तरह चलाएंगे जैसे हमने मुबारक में सुबह की नमाज जमात के साथ पढ़ी है वैसे ही गैर रमज़ान में पढ़ेंगे और बड़ा दिल दुख रहा है मेरा बड़ा दिल दुख रहा है मेरे से यह मंज़र नहीं देखा जाएगा कि कल जब हम सुबह की नमाज़ पढ़ेंगे तो बंदा कोई नहीं आएगा मेरे से वो मंज़र देखा इन सोचा भी नहीं जा रहा मेरे से कि आज जब मग़रब की अज़ान होगी उसके बाद ऐलान होगा कि शिवाल का चांद नज़र आ गया ईशा के वक़्त नमाजी कोई नहीं होगा फिर नमाजी गायब हो जाएंगे रमज़ान के लिए नई मस्जिद बनी रब तला तो फरमाते क्या बंदे हर वक़्त मांगने आता है कभी मिलने भी आ जाया कर हर वक़्त मांगने ही आता है कभी तो मिलने आ जा और ये मस्जिदें भी पुकार रही होंगी कि वो नमाजी कहाँ गए जो एक चांद नजर आने पे भर गई मस्जिद एक चांद नजर आया ग़ायब हो गए सर ये मस्जिदें रमज़ान के लिए नहीं बनी पूरा पूरी ज़िंदगी जितना हमारी है हमें चाहिए कि हम पांच वक्त की नमाज़ पढ़ें गुनाहों से माफ़ी मांगें अपने रब को राज़ी करें सच्ची तोबा करें मैं दुआगो हूँ कि रब तला आइंदा साल हम जैसे गुनहगारों की ज़िंदगी में ये महीना दोबारा नसीब फरमाए और अगले साल भी इसी तरह हम इसे रमज़ान मुबारक की बरकतें और रहमतें लूटें पता नहीं अगले साल कौन रहे कौन ना रहे कोई नहीं पता ये तो जीते जहान के मेले हैं ये तो जब आएगा रमज़ान तो फिर पता चलेगा किस कौन हमसे जुदा हुआ और कौन हमसे दूर हुआ और कौन हमारे गरीब है ये तो अगला रमज़ान बताएगा मेरे भाइयों कोशिश कीजिएगा कि जैसे रमज़ान गुजारे वैसे बाकी भी ज़िंदगी गुजारे गुनाह ना करें कोई भी रब को नाराज़ ना करें नमाज नमाज का नागा ना करें पूरी नमाजें पढ़ें कुरान मजीद की तिलावत करें सुबह का आगाज़ टी वी देख कर नहीं कुर मजीद को देख कर करें अल्लाह रब्ज़त इन शाह हमारे हालात पर करम फरमाएगा ये जो हालात आज ख़राब हैं ये बिल्कुल सही हो जाएंगे